अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला खातिबिन नबीन वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद। तमाम तारीफ़ है उस अल्लाह अज़्ज़ व जल के लायक और दुआएं जो तमाम जहानों को बनाने वाला और उसे पालने वाला है, और दरूद व सलाम उसके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है कि हम एनिमल राइट्स के बारे में जानेंगे। इस्लाम में क्या है, यानी जानवरों के हुकूक। हमने इस चीज़ को बड़ा ही मामूली समझा और इसे कोई अहमियत नहीं दी, और हम समझते हैं कि जानवरों के हम पर कोई हुकूक नहीं है। इस्लाम एक कंप्लीट मज़हब है, तो उसने हर चीज़ के हुकूक बताए, हर चीज़ का हुक्म बताया। ज़िंदगी पैदा होने से लेके मौत तक इंसान को कैसी ज़िंदगी गुजारनी है, वो सब के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में बताया है। तो मैं सबसे पहले ये छोटे हुकूक से शुरू कर रहा हूँ। कुछ लोग कहेंगे अब भाई माँ बाप के भी तो हैं, पड़ोसी के और रिश्तेदारों के, ये सब हुकूक क्यों नहीं बता रहे? भाई वो भी बताऊँगा धीरे धीरे, लेकिन मैंने सोचा पहले छोटे से शुरू करूँ कि ये जानवरों के हुकूक ज़्यादातर कोई बताता नहीं है, तो मैंने कहा इससे शुरू करूँ और ये बताऊँ पहले। और ये मैं इसलिए भी रख रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोग जो इल्ज़ाम लगाते हैं इस्लाम पे दहशतगर्दी का, कि वो इंसानों को मारने का हुक्म देता है। अब जो मज़हब जानवरों के हक़ बता रहा है और जानवरों के साथ कैसा सलूक करना है वो बता रहा है, क्या वो इंसानों को मारने का हुक्म दे सकता है? ये बड़ा सोचने की बात है। और इस्लाम ने इंसानों के राइट्स भी बताए, इतने राइट्स बताए कि पड़ोसी के इतने राइट्स आए कि सहाबा को ये अंदेशा होने लगा कि कहीं पड़ोसी का हिस्सा जायदाद में भी ना आ जाए, कि इतने ज़्यादा हक़ बताए पड़ोसी के। तो यहाँ पर मैं सारे जानवरों को कवर कर रहा हूँ। अब जैसे ही मैं जानवरों के हुकूक शुरू करूँगा, सबसे पहले किसी के भी दिमाग में, चाहे मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, उनके दिमाग में एक सवाल आएगा कि भाई मुस्लिम तो जानवरों को खाते हैं, उसका क्या? तो उस पर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, आप जाके देख सकते हैं कि मैंने बताया है कि नॉनवेज खाना हिंदू धर्म में भी अलाउड है, लॉजिक और साइंस से भी बताया, और इस्लाम में क्यों अलाउड है वो भी बताया है। और ये भी बताया जो लोग वेज हो गए और जो लोग ये कहते हैं कि भाई जानवर की हत्या नहीं करनी चाहिए और ये सब, तो उसको बहुत ही डिटेल से मैंने बताया, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर चीज़ को बनाया है, तो वो हमारे इस्तेमाल के लिए भी बनाए हैं कुछ जानवर, और कुछ जानवर खाने के लिए। और ये सब वेद में भी है, हिंदू धर्म में भी है। मैंने बहुत ही अच्छा जवाब दिया है, पहले लॉजिक और साइंस से और फिर हिंदू धर्म और इस्लाम से बताया। तो आप जाके वीडियो देख सकते हैं, वो मेरी पहली वीडियो है, सबसे पहले मैंने वही वीडियो डाली थी अपने यूट्यूब पर और इंस्टाग्राम पर भी, तो आप जाके वहाँ देख सकते हैं। अब मुस्लिम ने कोई इस जानवरों के राइट्स आज नहीं दे रहा, ये 1450 साल पहले ही जानवरों के राइट्स और इंसानों के राइट्स, सबके राइट्स इस्लाम दे चुका है। यहाँ तक कि नॉन मुस्लिम के भी राइट्स बता दिए इस्लाम ने। और जिस टाइम इंसानियत ने वुमेंस राइट तक नहीं दिए थे, यानी यूरोप में औरतों को 1830 के बाद राइट टू वोट मिला, इंडिया में आज़ादी के बाद औरत को यह हक़ मिला कि वो किसी चीज़ की मालिक हो सकती है, वहीं इस्लाम ने 1450 साल पहले उसे ये तमाम राइट्स दे दिए थे। और ये तमाम राइट्स साथ साथ जानवरों के राइट्स भी दे दिए थे। तो अब सबसे पहले मैं बताता हूँ एक हदीस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत ने बिल्ली को कैद कर लिया और ना उसे खिलाया ना पिलाया और ना उसे आज़ाद करा, यहाँ तक कि वो मर गई, तो अल्लाह ताला ने उस औरत को जहन्नुम में डाला। और ये सही बुखारी की हदीस है, बुक 59 हदीस नंबर 124। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह फरमाया कि एक औरत ज़िनाकार थी, यानी उससे गुनाह होता था, बदकार थी, लेकिन वो मोमिन थी, यानी मुस्लिम थी, ईमान वाली थी, लेकिन उससे ये गुनाह होता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने देखा कि एक कुत्ता जो कुएं के पास है उसकी ज़बान बाहर है और वो प्यास की शिद्दत में है और वो मरने वाली हालत में है। तो उस औरत ने अपना जूता निकाला, अपने रुपट्टे से बांधकर कुएं में डाला और कुएं से पानी निकालकर उस कुत्ते को पिलाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने उसकी मग़फ़िरत फरमा दी। और ये है सही बुखारी हदीस 59, बुक 59 हदीस नंबर 127 में। और एक और हदीस है सही बुखारी की हदीस चैप्टर 45 हदीस नंबर 656 में, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स रेगिस्तान से गुज़र रहा था और उसे प्यास लगी थी। उसने देखा एक कुआं है, लेकिन कुआं का पानी बहुत नीचे था, तो वो नीचे उतरा और पानी पी के आया। तो उसने आके देखा तो एक कुत्ता भी वहाँ मिट्टी चाट रहा है और उसे भी, उस इंसान को लगा कि इसे भी मेरी तरह प्यास लगी होगी। तो वो फिर दोबारा से कुएं में उतरा, अपने जूते में पानी भरा और उसे ऊपर भी चढ़ना था, तो जूता उसने मुंह में फंसाया और ऊपर तक आया।
और उस कुत्ते को पानी पिलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह ने उसकी मग़फ़िरत फरमा दी। तो सोचिए, इस्लाम सिर्फ एक बिल्ली को मारने की वजह से जहन्नुम का फैसला सुना रहा है, सिर्फ एक कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से जन्नत का फैसला सुना रहा है। तो क्या वो इस्लाम ये इजाज़त देगा कि हम इंसानों का कत्ल करें, इंसानों को मारें? और इस्लाम ही एक ऐसा मज़हब है जिसने ये बात कही कि एक इंसान को मारना ऐसा है कि जो उसने पूरी इंसानियत का कत्ल करा, और एक इंसान को बचाना ऐसा है जैसे उसने पूरी इंसानियत को बचाया। ये हर धर्म है कि इंसान को मारना बुरा है, लेकिन ये एक कदम आगे बढ़ा इस्लाम और कहा कि पूरी इंसानियत को मारने के जैसा है एक इंसान को मारना। तो क्या इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त देगा? और एक और हदीस है सही बुखारी की, हदीस नंबर चैप्टर 41 हदीस नंबर 557, जिसमें यही सेम वाक़या है कि एक आदमी ने कुत्ते को पानी पिलाया कुएं से निकाल के। तो सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि अल्लाह के नबी, क्या हमारे लिए जानवर को जानवर को फ़ायदा पहुँचाना उसे उसका भी सवाब मिलता है कि उसके साथ अच्छा सलूक करने का भी सवाब मिलता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, हर जिंदा चीज़ के साथ अच्छा सलूक करने का तुम्हें सवाब मिलता है। यानी हर जानदार चीज़ के साथ अगर आप अच्छा सलूक करते हैं तो आपको सवाब मिलेगा। लेकिन अब ये बात याद रखें कि ऐसा ना हो कि अब जानवर के हक़ हम इतने देने लगें, इतने ज़्यादा देने लगें कि इंसानों के हक़ भूल जाएं, कि जानवरों को इंसानों से भी ज़्यादा अहमियत देने लगें। जैसा कि आजकल होने लगा है कि भाई अगर एक हिरन को आपने मार दिया तो बस फिर 10-10 साल केस चल रहे हैं आपके ऊपर और आपके पीछे ही पड़ गए। लेकिन वहीं कोई इंसान लोगों को मार रहा है, कत्ल कर रहा है, मर्डर कर रहा है, रेप कर रहा है, लेकिन उसका कुछ हिसाब नहीं है, वो बेल लेके घूम रहा है आराम से मज़े से और उस पर कोई फैसला नहीं हो रहा। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। इस्लाम ने बैलेंस रखा कि पहले ह्यूमन्स राइट हैं, उसके बाद जानवरों के राइट हैं। जानवरों के राइट हैं लेकिन ये नहीं कि इस इंसानों से भी ज़्यादा हो जाएं, तो ह्यूमन राइट्स फर्स्ट पर है। और आजकल हम देखते हैं कि यूरोप में कि कुत्तों को तो अपने घरों में घुसा रखा है, उनसे इतनी वफादारी है और उनसे इतना प्यार है, लेकिन अपने ही सगे माँ बाप को अपने घरों से निकाल रखा है, अपने घरों से दूर कर रखा है। तो अब ऐसा भी ना हो कि आप जानवरों के राइट्स इतने देने लगें कि इंसानों के राइट्स भूल जाएं। और बड़ी अफसोस की बात है कि हमने अपनी औलादों को ये हुकूक नहीं सिखाए, क्योंकि हम देखते हैं अपने मोहल्लों में या कहीं भी देखते हैं बच्चे फालतू में कुत्तों को मारते हैं, बिल्लियों को मारते हैं कि अगर कोई कुत्ता गली से गुजर गया तो भाई उसकी तो शामत आ गई। और अगर ईद त्यौहार या कुछ है, क्योंकि बच्चों के हाथ में गन्स होती हैं उस टाइम, तो फिर तो भाई उस कुत्ते की शामत आई कि वो तो गया, कि बेचारा आज तो पिटेगा। कि फालतू में अगर कुत्ता बैठा हुआ है बच्चे जाके मार देते हैं और माँ बाप कुछ नहीं कहते, माँ बाप हंसते हैं, हाँ हाँ सही मारा, बहुत सही। अरे भाई उस पर भी गुनाह है, क्यों मार रहे हो उस बेजुबान को? क्या उसने तुम्हारा कुछ नुकसान पहुँचाया? क्या तुम्हें काटा? क्या कुछ करा? अगर कुछ है भी तो तुम उसकी कंप्लेन करो, उसको एनिमल जो कंट्रोल होते हैं उन्हें बुलाओ, उनसे पकड़वाओ। तुम खुद क्यों मार रहे हो? और इतनी बुरी तरह मारते हैं कि बस मैं क्या ही बोलूँ, आप सबको बेहतर पता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जामे तिर्मिज़ी की रिवायत है 1924, कि उसमें फरमाया कि तुम ज़मीन वालों पे रहम करो, आसमान वाला तुम पे रहम करेगा। तो भाई ये हमें सिखाने की ज़रूरत है अपनी औलादों को कि हम अपने जानवरों पे या कुत्ते बिल्लियों पे, क्योंकि बिल्ली के बच्चों को भी अगर पकड़ लेते हैं बच्चे तो बहुत बुरी तरह मारते हैं, तो हमें सिखाने की ज़रूरत है कि हम उन पे जुल्म ना करें। और एक हदीस है कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु एक जगह से गुजर रहे थे और उन्होंने देखा कि कुछ लोगों ने ज़िंदा परिंदों को पकड़ रखा है और उन पे निशानेबाजी कर रहे हैं। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि किन्होंने इसे पकड़ा? कि क्या उन्होंने हदीस नहीं सुनी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स पे लानत फरमाई है जिस शख्स ने रूह वाली चीज़ को तकलीफ़ पहुँचाई, कि उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत हो और उस पर अल्लाह की लानत हो। और ये हदीस है सही मुस्लिम की बुक 34 हदीस नंबर 91, और बुखारी में भी यही हदीस है बुक 67 वॉल्यूम 7 हदीस 422 और 423 में। तो जिस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई, क्या हमें वो अमल करना चाहिए कि वो शख्स ज़िंदा परिंदों पे निशानेबाजी कर रहे थे। कि बहुत से लोग होते हैं सिर्फ अपने शौक़ के लिए जानवरों को मारते हैं या शिकारी करते हैं कि भाई हम बड़े जिगर वाले हैं। तो भाई जिगर वाला तो वो है, हदीस में आता है कि ताकतवर इंसान तो वो है जो अपने गुस्से को काबू कर ले, अपने गुस्से को काबू कर ले। वो ताकतवर नहीं है जो शेर से लड़ ले। अब गन होगी तो तुम जाहिर सी बात है किसी को भी मार दोगे। गन हटाओ और फिर जाओ शेर से लड़ने, क्या लड़ पाओगे?
तो भाई ये बहादुरी रखें, इस्लाम में ये कुछ बहादुरी नहीं है कि जानवरों को बेवजह मारना। और फिर आपका वही सवाल आएगा दिमाग में कि भाई खाते हो, तो वही मैंने जैसा कहा कि आप वीडियो जाके देख सकते हैं। अब एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाते हैं कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र पर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम कर रहे थे, तो हमने एक चिड़िया के बच्चे को पकड़ लिया, तो वो चिड़िया हमारे ऊपर मंडराने लगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इस चिड़िया के बच्चे को वापस रख दो। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक चींटियों का घोंसला जलाया हुआ था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये किसने करा? तो साहबा ने कहा कि हमने। तो कहा कि आग की सज़ा तो सिर्फ आग का मालिक ही दे सकता है। और ये अबू दाऊद की रिवायत है, वॉल्यूम 3 बुक ऑफ जिहाद, हदीस नंबर 2669, कि आग की सज़ा तो सिर्फ आग का मालिक ही दे सकता है। यानी हम किसी जानवर को, अगर कोई जानवर है, चींटी है या कुछ भी है, तो उसे आग की सज़ा नहीं दे सकते। आग की सज़ा सिर्फ कौन देगा? आग का मालिक। और सेम हदीस दोहराई बुखारी हदीस नंबर 3017 और मुस्नद अहमद और बहुत सी जगह पर यह हदीस दोहराई गई है। और सही मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक नबी को चींटी ने काट लिया। तो वो पेड़ के नीचे लेटे हुए थे, आराम कर रहे थे, और उन्हें चींटी ने काट लिया। तो उन नबी ने अपने मानने वालों को हुक्म दिया कि इसके घोंसले को जला दो। तो अल्लाह ताला की वही उसी टाइम आई और कहा कि तुम उसके घोंसले को क्यों जलाओगे, हालांकि तुम उस अकेली को मार सकते हो, कि तुम उसके घोंसले को नहीं जला सकते। यानी नबी पर उसी टाइम वही आ गई कि घोंसले को जलाना मना है। तो सोचिए। और हम देखते हैं कि चींटियों को हम कितना जुल्म देते हैं और मारते हैं, घरों में अगर आ जाती हैं कहीं भी तो उन्हें बुरी तरह जला देते हैं, बच्चे जा के मारते हैं जंगलों में, तो वो बहुत गलत है। और ये हदीस बुखारी में भी रिवायत है, बुखारी वॉल्यूम 4 बुक 54 हदीस नंबर 536 में। तो हमने देखा कि जानवरों पे जुल्म करना बिल्कुल मना है। अब चाइना को ही देख लिया आप, चाइना में कैसा कैसे जुल्म होता है कि किसी भी चीज़ को खा रहे हैं। इस्लाम ने हर चीज़ के खाने की इजाज़त नहीं दी, इस्लाम ने बता दिया क्या चीज़ खा सकते हैं और क्या चीज़ नहीं। अब ऐसे तो चाइना में हर चीज़ खा रहे हैं, चिंगादड़ खा रहे हैं, चूहे खा रहे हैं, और फिर उसकी वजह से बीमारियां कैसे फैल गई हैं वो आप जानते ही हैं। तो अब उन जानवर का क्या, जो नुकसान देने वाले जानवर हैं, जैसे पागल कुत्ता, भेड़िया या चूहा, सांप, इनको मारने की इजाज़त है, लेकिन कब? जब वो आपके इलाके में आ जाए। अब आप जंगल जा के हिरन को, वो सॉरी माफ़ करिएगा, शेरों को और गीदड़ों को मारने की इजाज़त नहीं है, या गिरगिटों को मारने की इजाज़त नहीं कि आप उनके इलाके में जाके मारें। अगर वो आपके इलाके में आ जाते हैं, जैसे सांप है, अगर आपके घर में आ जाता है तो मारने की इजाज़त है कि भाई अब वो खतरनाक जानवर है, वो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि ह्यूमन राइट्स, एनिमल राइट्स से ऊपर है। अब आप उससे वफा नहीं करेंगे, अब आप उसको मारेंगे। और मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 जानवरों को मारा जा सकता है, अगर वो हरम में भी हों तो उन जानवरों को मारा जा सकता है। कि सांप को, कौवे को, वो कौवा जो बड़ा होता है, मतलब जो बच्चों को उठा के ले जाता है या गेहूँ वेहूँ चुरा के ले जाता है, वैसे कौवे, आम कौवे नहीं। चूहे को, क्योंकि चूहा खेत वेत बर्बाद कर देता है, घरों में घोंसले बना देता है और गंदगी फैलाता है, बदबू फैलाता है। और चौथा पागल कुत्ते को और चील को, कि अगर ये भी कब, ये है मुस्लिम की रिवायत 1198 और बुखारी में भी है बुक 59 हदीस 124, लेकिन ये भी कब? जब वो आपके इलाके में आ जाए। आप उनके इलाके में जाके उन्हें नहीं मार सकते। अगर वो आपको तकलीफ़ पहुँचाएंगे जब आप उन्हें मार सकते हैं, वैसे नहीं। जैसे मान लीजिए आप जंगल में, अब आप जंगल में, लेकिन अगर शेर ने हमला कर दिया तो भाई अब आप अपना बचाव करेंगे, उस बचाव में उसे मार भी सकते हैं। अब ये कोई कि भाई मैं उसके इलाके में हूँ तो मैं नहीं मार सकता। भाई अगर आपको जान का खतरा है, लेकिन ख़ास तौर पर उन्हें ढूंढ के मारना, वो चीज़ गलत है। तो बस यहाँ इतनी सी बातें थी। और हमें ये चीज़ समझनी चाहिए कि हम जानवरों को अब इंसानों से ज़्यादा हक ना देने लगें, कि उनके चक्करों में अपनी नमाज़ें ज़ाया करने लगें, कि बस जानवरों में ही लगे हुए हैं कि नमाज जा रही है, माँ बाप के हक जा रहे हैं, किसी का कहना नहीं सुन रहे, बस 24 घंटे जानवरों में भी लगे। तो ऐसे जानवर पालना बेहतर नहीं है, उनसे बचें। और बहुत सारा सवाल आता है कि भाई बर्ड्स पालना कैसा है। तो देखिए हदीस में बहुत सारी हदीस हैं, और मैं एक रख देता हूँ, इब्न माजा की वॉल्यूम 5 बुक ऑफ एथिकेट हदीस 3720, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बच्चे से खेलने जाते थे जिसके पास एक पालतू चिड़िया थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कभी मना नहीं करा, लेकिन वही कि आप उसके हक अदा कर रहे हों, उसे टाइम पे खाना खिला रहे हों, उसे पानी पिला रहे हों,
उसे अच्छे से देखभाल कर रहे हों। तो अगर ये सब आप करें तो आप चिड़ियाओं को पाल सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। तो बस यहीं पर मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और जब तक ज़िंदा रखे हमें इस्लाम पे रखे और ख़ात्मा हमारा ईमान पर हो। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाइक और शेयर करें वीडियो को और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को ज़ैकी टॉक्स, और बेल आइकन दबाना ना भूलें।